दोस्तों प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब माय चैनल रोचक कहानियाँ। कौवे भैया, मैं बहुत दुखी हूँ। पहले कभी हमारे जंगल में ऐसा कुछ नहीं हुआ, लेकिन अब हर किसी पक्षी की कोई ना कोई चीज़ चोरी हो रही है। पता नहीं कौन है जो घुस आया है हमारे इस जंगल में। मैं भी इसी बात से परेशान हूँ। बहुत जालिम है वो, अगर मुझे पता चल जाए तो कभी न छोड़ूं उसे। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ये चोर हमारे जंगल का नहीं। जब हम दाना लेने दूसरे जंगल जाते हैं तो दूसरे जंगल से कोई आकर हमारे भोजन और हमारे सामान को चुरा कर ले जाता है। मुझे तो ऐसा नहीं लगता कौवे भैया कि कोई दूसरे जंगल से हमारे यहाँ आए और हमें पता ही न चले। अब हमें थोड़ा होशियार रहना होगा। सभी पंछी परेशान हैं और हर तरफ चोर को ढूंढने में लगे हुए हैं। मेरी मानो तो मेरे साथ जाया करो। हम भी अपना दाना खुद ही ढूंढ लाया करेंगे। अगर पकड़े गए तो सभी पक्षी मिलकर हमें जंगल से बाहर निकाल देंगे। कभी भी नहीं पकड़े जाएंगे हम। बस जैसा मैं कहती हूँ वैसे ही चोरी किया करो। सुबह सुबह सब पंछी चले जाते हैं। बस दोपहर और शाम को मत जाना किसी के घर पर भी। वैसे भी हम पर तो कोई शक ही नहीं कर सकता, क्योंकि हम जंगल के सबसे पुराने वासी हैं। वे सभी खुद भी तो नहीं देते हमें लाकर दाना पानी। आखिरकार हम इस जंगल के सबसे बड़े और पुराने सदस्य हैं। तुम जाओ जल्दी से, कबूतर की तरफ जाओ। मैंने अभी अभी देखा वह पहाड़ों की तरफ जा रहा था। हाँ हाँ, उधर ही जा रहा हूँ। मैंने भी देख लिया है उसे। और फिर कौवा कबूतर के घर की तरफ चला जाता है। वाह जी वाह, कबूतर ने तो बहुत चीजें इकट्ठी करके रखी हुई हैं। आज तो मेरी बीवी बहुत खुश हो जाएगी मेरे से। और कौवा कबूतर का सारा भोजन जो उसने इकट्ठा किया हुआ था उसे चोरी करके भाग जाता है। इससे अच्छा तो ये है कि मैं जंगल ही छोड़ दूं। इतनी मुश्किलों से मैंने सारी गर्मियों में दाना इकट्ठा किया और कल मेरा सारा भोजन कोई उठाकर ले गया। हम सब भी परेशान हैं। हम सब के साथ भी ऐसा ही हो रहा है। कबूतर भैया, आप उदास मत हो और जंगल छोड़ने की बात ना करो। हम बहुत जल्द ही उस चोर को पकड़ लेंगे और सब ठीक हो जाएगा। देख लेना, जब भी पकड़ा मैं ही पकड़ूंगा उस चोर को और उसको बहुत मारूंगा भी। उस चोर पर मुझे बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा है। ये तो अच्छा है कि मैंने कभी दाना इकट्ठा ही नहीं किया, वरना वो तो चोर मेरे घर पर भी आया था परसों और उसने मेरा घोंसला भी तोड़ दिया। अरे कोए भैया, भला तुम्हारे घर से वह क्या ले जाता। कालू कौवा उड़ता हुआ अपनी बीवी के पास जाता है और उसकी बीवी उससे कहती है, सुनो जी, एक फरमाइश है मेरी, अगर आप पूरी कर दो तो। हाँ हाँ, बताओ भी क्या हुआ। अब कोई नई शैतानी आ गई क्या तुम्हारे दिमाग में? नहीं नहीं जी, बस छोटी सी एक इच्छा है मेरी। मुझे आज अपने मायके जाना है। तो फिर जाओ ना। तो इसमें मैं क्या करूं? मैंने तुम्हें कब रोका है मायके जाने से? मैं जब भी अपने मायके जाती हूँ सभी मुझे ताने देते हैं कि तुम्हारा पति तो निकम्मा है। मेरे पास कोई ज्वेलरी ही नहीं है। आप प्लीज़ चूचू चिड़िया रानी का हार चुरा कर मुझे ला दीजिए। मेरा भी मन करता है कि मेरे मायके वाले भी तुम्हारी तारीफ करें। तुम रहने दो मेरी ऐसी परिभाषा करवाने की। और वैसे भी वो चिड़िया अपना हार उतारती ही कब है जो मैं चोरी करके तुम्हें ला दूं? तुम्हें शायद पता नहीं, चूचू चिड़िया जब नदी पर पानी लेने जाती है तो वो अपना हार घर ही रख जाती है। मैंने बहुत दफ़ा देखा है। प्लीज़ आप मेरी ये प्रार्थना पूरी कर दो, फिर कोई और नहीं करूँगी। ठीक है, करता हूँ। ये हुई ना बात, मेरा कालू, मेरा सबसे सुंदर पति। तुम जैसा तो कोई नहीं है इस पूरे जंगल में। बहुत तेज है मेरी पत्नी, हर किसी पर नजर रखती है। हार तो पड़ा हुआ है चुचू चिड़िया रानी का। ये बहुत सुंदर है और मौका भी अच्छा है।
और फिर कालू कौवा हार उठाकर जल्दी से निकल जाता है। चूचू चिड़िया जैसे ही घर आती है, अपना हार वहाँ न पाकर वह रोने लगती है। बाकी सभी पक्षी भी इकट्ठे हो जाते हैं। हाय हाय, मेरी तो किस्मत ही खराब थी जो मैं नदी की तरफ गई। मैंने सोचा कौन चुराएगा मेरे इस हार को। सबको पता है कि ये मेरी माँ की इकलौती निशानी थी मेरे पास। जल्दी से छुपा लो और हाँ, जंगल से बाहर जाके पहनना इसे। अब तुम जाओ अपने मायके। अगर मैं वहां नहीं गया तो सबको मेरे ऊपर शक हो जाएगा। हाँ हाँ, मैं जाती हूँ और वहाँ से तुम्हारे लिए अपनी माँ के हाथों के बने हुए चूनी भी लेकर आऊँगी तुम्हारे लिए। आखिरकार तुम इतना ख्याल जो रखते हो मेरा। मेरा कहने पर सभी पक्षियों की चोरियाँ भी करते हो तुम। और फिर ऐसे कौवनी अपने मायके और कौवा चूचू चिड़िया की तरफ चला जाता है। कालू कोए, आज तो हद ही कर दी उस चोर ने। इस बेचारी की माँ की निशानी को भी उड़ाकर ले गया वो चोर। इससे बढ़कर और क्या जुल्म होगा। देखो कैसे रो रही है बेचारी चिड़िया रानी। पता चला था मुझे, इसीलिए तो आया हूँ इसे तसल्ली देने। चूचू चिड़िया, तुम घबराओ नहीं। मैं ढूंढ लूंगा उस चोर को और फिर उसे जूते मार मार कर उसे इस जंगल से निकालूंगा। तुम बस थोड़ा धीरज रखो। हाय दीदी, ये हार तुमने कहाँ से लिया? ये तो बहुत ही सुंदर है। ये हार तुम्हारे जीजा ने लाके दिया है मुझे। हाय, कितने अच्छे हैं मेरे जीजा जी, जो इतना ख्याल रखते हैं मेरी दीदी का। हाँ हाँ बहन, मैं बहुत भाग्यशाली हूँ जो मुझे कालू जैसा पति मिला। मुंह से जो बात निकालती हूँ उसे तुरंत ही पूरी करता है। अच्छा बहन, अब मैं चलती हूँ अपने घर। दीदी दीदी, मैं भी चलती हूँ तुम्हारे साथ अपने प्यारे जीजा के घर में भी घूम कर आऊँगी वहाँ। हाँ हाँ, क्यों नहीं मेरी प्यारी बहन, चलो। अरे दीदी, आपने ये हार उतार क्यों दिया? तुम्हें नहीं पता हमारे जंगल में बहुत चोरियां हो रही हैं, इसलिए उतार दिया ये हार। और वैसे भी ये बहुत कीमती हार है। आ गई तुम अपने मायके से। सभी खुश हुए कि नहीं हुए तुम्हारा हार देखकर? बहुत खुश हुए, सभी गर्व कर रहे थे अपने दामाद पर। ये मेरी बहन आई है यहाँ पर घूमने, इसे थोड़े से मीठे अमरूद खिला लाओ तोते की तरफ जाकर। समझ गई ना तुम? हाँ हाँ, समझ गया, जाता हूँ। और फिर कौवा वहाँ से चला जाता है और कौवी भी अपनी सहेली के घर चली जाती है। कितना सुंदर है ये हार। मैं इसे पहनकर देखूं कि मैं कैसी लगती हूँ इसे पहनकर। लेकिन ऐसे क्या मज़ा, तारीफ तो वो जो दूसरे करें। मैं इसे पहनकर नदी वाले रास्ते पर बैठती हूँ। सभी पक्षी देखकर हैरान होंगे, कितना सुंदर पक्षी है ये, और ये कहाँ से आई है इतना कीमती हार पहनकर। ये हार तो चूचू चिड़िया का है। मैं जल्दी से जाकर बताता हूँ चूचू चिड़िया को। चूचू चिड़िया, जल्दी चलो, कोई अनजान तुम्हारा हार पहनकर बैठा हुआ है, वो भी बिना डरे। आज मैंने चोर को पकड़ ही लिया। सच बताओ, वो तो मेरी माँ की निशानी है। अगर मिल जाए तो फिर कभी उसे अपने गले से नहीं उतारूंगी। ये हार तुमने कहाँ से लिया और कौन हो तुम? मैं पास वाले जंगल की कौवी हूँ, चिंकी नाम है मेरा। मेरा जीजा है कालू, जो इस जंगल में रहता है, उसने ही दिया है ये हार मुझे। अच्छा है ना, मुझे पता है तुम सबको मैं बहुत सुंदर लग रही हूँ, इसीलिए आए हो ना मुझे यहाँ देखने। ये हार? चुप चुप चिड़िया रानी, अभी नहीं। अच्छा, तो ये हार कालू ने दिया है तुम्हें? चलो जरा हम भी देखें। हमने कभी गौर ही नहीं किया कालू कौए पर। मेरी दीदी कहती है कि तरह तरह के फल लाता है तेरा जीजा मेरे लिए। कभी सेब, कभी अमरूद, कभी सरसों की फली। और फिर वे सभी उसके जीजा के घर पहुंच जाते हैं उसके साथ। जीजा जी, सरप्राइज! देखो मैंने दीदी का हार क्या पहना। सभी पक्षी मेरा पीछा ही नहीं छोड़ रहे। कहे हैं अपने जीजा से मिलवाओ, जिसने इतना महंगा हार दिया तुम्हें। हाँ बे कालू कोए, क्या कहना है तुम्हारा?
लेकिन कालू कौवा अपना सिर झुकाकर खामोश ही बैठा रहता है। क्यों कालू, तुम कहते थे ना कि जिस दिन चोर मिल जाएगा जूते मार मार कर निकालूंगा उसे इस जंगल से बाहर। अब क्या ख्याल है तुम्हारा? मुझे माफ कर दो, ये सब मैं अपनी पत्नी के कहने पर करता था। चिड़िया, ये हार ले लो आप अब अपना। वो तो हम ले ही लेंगे, लेकिन तुम्हारी खैरियत इसी में है कि तुम अपनी पत्नी और साली को लो और निकल जाओ इस जंगल से अपनी ससुराल। तो बच्चों, इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि चाहे चोर कितना भी चालाक क्यों ना हो, लेकिन वो अपनी कोई ना कोई निशानी पीछे छोड़ ही जाता है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको आज की हमारी ये कहानी? प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।